आज तुम फिर से पी के आए हो ना? हाँ, अरे मैंने कहाँ पी लिया, वो दोस्तों के लिए मैंने फ्रिज में रख रखा है। तुमने मुझसे बिना पूछे पी कैसे? हाँ, तुम्हें तुम्हारी बीवी नहीं दिखती? वो तुम्हारा घर पे इंतजार कर रही हो और तुम उनकी बहुत अकेले दोस्तों के साथ बेटा मैं दुर्गा माता हूँ। अगर तूने इस लड़की की वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं शराब देती हूँ तेरी माँ मर जाएगी और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर। पी के आ जाती हूँ। मुझे नहीं पता। अब तुम्हें मैं बताती हूँ। चुपचाप मुझे देख रहे हो ना? हाँ, और ऊपर से चुपचाप खड़े हो मेरे सामने। तुम्हें मैं बताऊंगी। मैं तुम्हें आज बताती हूँ। तुम नीचे बैठो, यहाँ बैठो। तुम्हें मैं दिखाती हूँ कि मैं कितनी खतरनाक हूँ। मैंने ना अपने स्कूल